नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं वृंदा सनी ब्लॉग। आइए आज आप सभी लोग को दिखाते हैं घोसी में एक बना हुआ पुल। आइए चलते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा घोसी का में बना हुआ पुल। जो इस पुल के ऊपर से ट्रेन जाती है और नीचे से आदमी जाता है। कौन कौन आए हैं, कौन कौन गए हैं यहाँ से, पुल से क्रॉस हुए हैं, कमेंट करके बताइए। तो पुल काफ़ी खूबसूरत बना हुआ है और कब का बना हुआ है शायद हमको मालूम नहीं है। आप लोग को मालूम होगा तो कमेंट करके बताइएगा ज़रूर।